हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेडिसिन इन्फॉर्मेशन में। और आज के वीडियो में हम बात करेंगे एस्कोरिल डी प्लस सिरप के बारे में, जो शुगर फ्री रहता है और ड्राई कप के लिए बहुत ही अच्छा सिरप है। ग्लेनमार्क कंपनी द्वारा बनाया जाता है। कंपोजिशन की बात करें तो इसमें डेक्सामेथासोन, ब्रोमाइड, फेनोल्फेरेन और क्लोरोफेनरमाइन रहता है, जो आपकी बंद नाक, गले में खराश और एलर्जी जैसे लक्षणों से राहत देने में मदद करता है। बहुत ही अच्छा सिरप और रिजल्ट भी काफी अच्छा देखने को मिल सकता है। अगर किसी भी प्रकार की खांसी से परेशान है तो आप इस सिरप का यूज कर सकते हैं। एमआरपी की बात करें तो 154 रुपीज इसकी एमआरपी रहती है, तो आसानी से किसी भी मेडिकल में मिल जाती है। इस जानकारी को अधिक से अधिक लोगों को शेयर करें, वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।